वैसे आप देख सकते हैं कि इंतहाई ख़तरनाक तूफ़ान आ चुका है। आप लाइव देख रहे हैं गाइस। ये देखें, हम बैठे थे कि अचानक से ये देखें इतना आसमान पीला हो गया और मिट्टी है सारी। ये देखें गाइस, ये देखें बहुत ज़्यादा तेज़ तूफ़ान आ चुका है। बहुत ख़तरनाक, अल्लाह खैर करे गाइस। ये देखें इतना ख़तरनाक मौसम बन चुका है और सारा अंधेरा हो गया सारा का सारा, और काफ़ी तेज़ हवा चल रही है और काफ़ी मिट्टी भी है गाइस। बहुत ज़्यादा तेज़ हवा है गाइस। बहुत ज़्यादा ख़तरनाक मौसम बन चुका है। आप देख सकते हैं कि हर तरफ मिट्टी ही मिट्टी दिखाई दे रही है और काफ़ी तेज़ हवा चल रही है गाइस। अचानक से बहुत ज़्यादा ख़तरनाक तूफ़ान आ गया है गाइस। देखें सब कुछ नहीं दिखाई दे रहा, सब की सब हर जगह पे मिट्टी आप देख सकते हैं। शायद मेरी आवाज़ भी क्लियर ना आ रही हो आपको। अल्लाह खैर करे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। आज बहुत ज़्यादा तूफ़ान आया तेज़, बहुत ज़्यादा हवा तेज़ है और काफ़ी मिट्टी भी है। गाइस अब थोड़ी सी हवा धीमी हो गई है, लेकिन मिट्टी है, मिट्टी हर जगह पे। आप देख सकते हैं कि रिजल्ट भी साफ़ नहीं आ रहा क्योंकि हर जगह मिट्टी है गाइस। काफ़ी ज़्यादा तेज़ हवा चली है और अभी फिर शुरू हो रही है गाइस। अल्लाह खैर करे। और बस तूफ़ान है, तूफ़ान गाइस। हम इसे सरेके में आना भी कहते हैं गाइस। देखें अब थोड़ा थोड़ा मौसम साफ़ होता जा रहा है और वैसे भी 6 होने वाले थे तो ये हुआ गई। तो हम अभी घर जा रहे हैं। छोटे बच्चे हुए तो डरे हुए थे, हम उनको घर छोड़ने जा रहे थे, तो अब घर जा रहे हैं अपने। गाइस हम घर वापस पहुंच चुके हैं और अब हवा चली तो हुई है लेकिन आहिस्ता हो गई है, मतलब धीमी हो गई है। तो पहले तो खौफ भी आ रहा था, बहुत ज़्यादा तेज़ हवा थी, तो अब थोड़ी आहिस्ता हो गई है। देखें गाइस दोबारा शुरू हो गई। लेकिन शोर सुन सकते हैं आप दरवाज़ों का।
अब देखिए आप कुछ काफ़ी धीमी हो चुकी है आंधी और धूल भी कम हो चुकी है, मतलब जो गाद उड़ रही थी वो अब कम हो चुकी है, लेकिन फिर भी रिज़ल्ट साफ़ नहीं आ रहा। और अभी भी हवा चली हुई है आहिस्ता आहिस्ता, आहिस्ता नहीं थोड़ी तेज़ भी है गाइस। अब आप देख सकते हैं कि मौसम साफ़ हो चुका है, लेकिन हवा अभी भी चल रही है। तो जो सारी मिट्टी थी हवा में वो सारी उतर चुकी है। अब मौसम बिल्कुल सफ़ेद हो चुका है, पहले तो वो सारा पीला हो चुका था, अल्लाह का शुक्र है अब काफ़ी अच्छा मौसम बन चुका है और ठंडी हवा भी चल रही है, लेकिन अब धूल नहीं है हवा में। तो गाइस उस जगह पे थोड़ी थोड़ी सी है, लेकिन बिल्कुल साफ़, मतलब पहले आपने जो देखे उसमें पीली वाला मौसम था, तो अब नहीं है।